Sarkari by Muse Amuse. I'm Lavanya. And I'm Sohini. And this is an electric tanpura used to train children. And today we are discussing about the no pain, no gain theory. And why is it overrated? So, we had this opportunity to watch Damien Chazelle's Whiplash. And it was amazing. We were thinking about it for weeks. And it got us thinking a lot about no pain and no gain ka jo pura motivational strategy hota hai, ye kitna legitimate hai. Jaise jab maine pehli baar dekhi thi to mujhe laga tha ki matlab kyunki tab yahi sunte aa rahe the ki jab tak is tarike ka pain nahi hoga tab tak aapko ye successful jagah par nahi pahunch paoge ya aapki success validated nahi hogi. To ha matlab to fir na us movie ko dekh ke thoda sa aise motivated feel hua ki maybe agar mujhe एक मुकाम तक पहुंचना है तो मुझे ऐसी ही जर्नी से गुजरना पड़ेगा और गुजरना चाहिए. और मतलब उस टाइम पे वो थोड़ी अजीब तरीके से मोटिवेटिंग हो रही थी और मुझे लग रहा था कि यही सही होता है. फिर बाद में जब हम लोग ने भी बात करी और फिर थोड़ा बहुत ऐसे रियलाइज भी हुआ कि मे बी वो चीज ना हो तो भी आप एक सक्सेसफुल मुकाम पे पहुंच सकते हो और आप खुश भी हो सकते हो उस चीज से. देयर इज अ पॉसिबिलिटी. दिस द वे द दिस फिल्म Whiplash हिट मी वाज I have heard the same stories from my parents because both of them are artists. और उन्होंने बताया कि certain level of discomfort या एक struggle होता है जो कि उनको मतलब help करता है एक मुकाम तक पहुँचने के लिए. और उनके जो गुरु जी या mentor है उन्होंने काफ़ी level का excessive discipline use किया है इस चीज़ को करने के लिए. और वो उन्हें एक rose colored eyes से देखते हैं. पर जब मैंने ये film देखी I was really horrified कि मतलब if this is just art, if none of the people you see is and their life is not depending on that, then why take so much stress and why give so much sacrifice just because you have to achieve some level of perfection even though perfection really does not exist anywhere. It really is a sadistic propaganda for high achievers to seduce people who are already insecure, manipulate them, capitalize their insecurity and actually make them feel bad if they don't do anything. It's like ki tum is cheez ko itna do kyunki ye demanding hai so that you excel. Now, ये सब चीजें तब समझ में आती है अगर आप सिविल इंजीनियर की ट्रेनिंग कर रहे हो, डॉक्टर की कर रहे हो या मिलिट्री की कर रहे हो, क्योंकि लिटरली लोगों की लाइफ डिपेंड करती है एंड यू लाइक दीज पीपल डायरेक्टली कॉन्ट्रीब्यूट टू अ ग्रेटर गुड. बट वेन इट कम्स टू जस्ट आर्ट एंड इवन परफॉर्मेटिव स्पोर्ट्स, तो उस चीज में मेरे को सही में एक मॉरल डायलेमा लगता है कि आपको इंसान को इतना ज्यादा पुश करना चाहिए वेन यू यूज मिसबिहेवियर एंड एक्चुअली अ लॉट ऑफ वर्बल अब्यूज in order to for you to think ki wo is cheez se excel karenge. It's really condescending. Haan, jaise humne kuch movies mein bhi dekha hoga ya suna hoga aas paas se ki kaise sports mein specifically ek harsh tarike se matlab out of the way jaake harsh tarike se motivation dete hain aur us tarike ka kaam karne ko bolte hain aur maybe kuch kuch sacrifices bhi karne ko. Aur mujhe lagta hai ki while these are very legitimate and deep sentiments but also मतलब ये आप बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे भी ले जा सकते हो अपने आप को मोटिवेट करने के लिए व्हेन यू आर एक्चुअली डाउन, व्हेन यू आर हर्टिंग एंड देन यू आर जस्ट यू नो आप जस्ट अपने आप को एक्सप्लॉइट कर रहे हो, अपने रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे हो जस्ट बिकॉज यू हैव टू अचीव समथिंग एंड मोस्ट ऑफ द टाइम इट डजंट पे ऑफ. और फिर बहुत लोगों का ये होता है कि उन्होंने काफ़ी मेहनत की और काफ़ी स्ट्रगल किया और फिर वो एक मुकाम पे पहुंचे और उसके बाद जब उनको डिप्रेशन CPTSD हिट करता है ना, that is where they lose everything. और फिर वो same common trope आ जाता है कि वो successful है पर वो अपने अमीर mansion में भी happy नहीं है. The fact is they just did it in at the cost of their mental health. So should they really be role model for demonstrating that kind of success? हाँ, फिर मतलब ऐसी भी बात हो जाती है जैसे school time में हम लोगों ने काफी सारे दोस्तों को seniors को देखा होगा कि कैसे national examinations या college entrances के लिए prepare करने के लिए भी बहुत सारे ऐसे कोचिंग सेंटर्स वगैरह में जाते हैं और वहाँ पर किस तरीके का एनवायरनमेंट होता है कि ये तो करना ही पड़ेगा जिससे कि आप आगे क्या बोलते हैं इस कॉलेज में चले जाओ और फिर अच्छे से पढ़ो और फिर आगे एटसेट्रा एटसेट्रा अच्छा फ्यूचर हो जाएगा आपका. मतलब एक तरीके से ना बच्चों की दो इंटेंस फीलिंग को लेके खेला जाता है और वो इंस्पिरेशन और जेलेसी. जैसे जैसे बिलबोर्ड्स पे कोचिंग सेंटर के जो एक्सेल करते हैं बच्चे उनकी पिक्चर होती है उनको मोटिवेट करने के लिए. इट्स लाइक द साइकोलॉजी ऑफ बिल्डिंग एम्प्लॉय ऑफ द मंथ कि आपको उसके लिए काम करना पड़ेगा बहुत ज्यादा और फिर हाई अचीवर बच्चों की पिक्चर आती है तो मे बी तुम ऐसा परफॉर्म करोगे तो तुम्हारी भी पिक्चर आएगी एंड चिल्ड्रन रियली परफॉर्म फॉर द फेम देन. मतलब फिर उनको बिल्कुल लगता है कि मतलब दिस आई डोंट हैव टू एंजॉय दिस, आई जस्ट हैव टू गेट थ्रू. मतलब
परसेंटेज के साथ मेंटल हेल्थ की रिपोर्ट भी लगा दो फिर तो. हाँ मतलब दैट इज सच अ वाइज थिंग टू से कि मतलब मतलब क्या होता है कि बहुत सारे मतलब इतनी बार सुना है ना ये कि हम लोग नीचे खेल रहे थे ऐसे थोड़ा आवारा की तरह तो बोलेंगे कि ये तो टेंथ में आ गए हैं ये तो खेल रहे हैं. और फिर जो बच्चे नहीं खेल रहे होते थे उनका एक ऐसा अप्रोच होता था कि भाई नहीं हमें पढ़ाई करनी है तो हम नहीं खेलेंगे. ऑल्सो फिर उसके बाद इवेंचुअली वो आ जाते कि आई एम बेटर देन देम. हाँ आई एम नॉट प्लेइंग लाइक देम. हाँ मतलब कब से हमने अपनी लाइफ को ऐसे मतलब एंजॉयमेंट की जगह से स्ट्रेस की तरह ही ऐसे करना पड़ेगा उसके बाद हम कर रहे हैं. मे बी कहीं ना कहीं ये उससे भी आते हैं कि जो तो सिस्टम है कि स्कूल में भी कैसे सिस्टम से हमें पढ़ाया जा रहा होता है कि भाई अभी टेस्ट है तो उसके लिए पढ़ लो उसके बाद पास हो जाओगे फिर देख लेना जैसे भी है. तो मे बी हम उस चीज़ को अच्छे से समझ ही नहीं रहे हैं और बस टेस्ट देने के लिए वो काम कर रहे हैं. हाँ यार और जैसे तेरे को याद है कि मतलब हम जैसे बचपन में खेलते थे तो फिर पेरेंट्स बोलते थे कुछ कुछ जो है कि मतलब मैं बहुत क्रिएटिव थी ठीक है तो मतलब वो बोलते थे कि अगर तुम सही में अपनी रिसोर्सेज को डिप्लॉय नहीं करोगे या मतलब यूज़ नहीं करोगे और अपने टाइम को यूज़ नहीं करोगे पढ़ाई में तो यू विल बी वन ऑफ दोज पीपल जो ऐसे रोड साइड में अपने क्राफ्ट का सामान बेचते हैं. हाँ एंड इट वाज इट सेट मी बैक सो बैड. हाँ मतलब आई वेस्टेड 4 years ऑफ माई लाइफ बिकॉज आई डिड कॉमर्स आई डिडंट इवन वांट टू डू दैट. मतलब मे बी हम लोगों ने ना सब चीज़ों को ऐसे अलग अलग करके सोचना शुरू कर दिया कि भाई सब साइंस है और आर्ट्स है और कॉमर्स है मतलब सब अलग चीज़ें हैं वो कहीं पर उनका इंटरसेक्शन होता ही नहीं है. और मे बी उस वजह से भी बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये विचार आता है कि भाई साहब अगर तुम ये करोगे पढ़ोगे तो तुम आगे बढ़ जाओगे. बट कोई भी उसके एमलगमेशन को नहीं समझता कि कैसे सारी चीज़ें साथ में ही चल रही होती हैं. हम कभी भी एक यूनिडायरेक्शनल उसमें चल ही नहीं सकते हैं. तो जैसे एक बार तूने बोला था कि कलर को जब पेंट मतलब हम पेंटिंग या स्केचिंग जब तू कर रही होती तो कलर को किस तरीके से परसीव करती उस टाइम पे. तो जैसे हमें बताते हैं कि कलर जो है वो रिफ्लेक्शन है एक ऑब्जेक्ट का कि जो भी वो रिफ्लेक्ट बैक कर रहा है वो हमें उसका कलर दिखाई देगा. पर मैं हमेशा से बचपन से ना क्या समझ मतलब मैं ऐसे ना सोच के रखा था कि अगर ये वाइट कलर का डब्बा है तो ये वाइट है और जब रात हो जाती है और जब लाइट की कमी हो जाती है तो हमें वो कलर दिखता नहीं है. समझ रही है मतलब पर वो कलर तो उस टाइम पे वही आएगा ना कि जिस तरीके की लाइट उसके ऊपर पड़ रही है और वो हमारे पास क्या बैक रिफ्लेक्ट कर रहा है. और फिर ना वो मैंने ना इस बात से नोटिस किया कि जब मैं पेंटिंग कर रही होती थी स्टिल लाइफ में या फिर जो भी तो मैं पहले एक क्या बोलते हैं ऑब्जेक्ट को जो उसका परसीव्ड कलर है मेरा उसी से पूरा सॉलिड उसका एक लाइट वो देती थी वॉश और फिर उसमें अच्छा आई गेट इट नाउ डार्क और लाइट करती थी. पर वो भी सही नहीं आता था मतलब मैं उसको एज अ सॉलिड ब्लॉक की तरह लेने लग गई थी कलर को कि वो वही कलर है मतलब. हाँ ये हमारी बात हुई है मतलब पेंटिंग टेक्निक्स के ऊपर हुई है. हाँ तो फिर मतलब वही था कि हम कैसे इन सब चीजों को रिलेट ही नहीं कर पाते हैं मे बी बिकॉज ऑफ द सिस्टम. हाँ क्योंकि मतलब यूजुअली ट्रेनिंग में क्या होता है कि वो आपको बोलते हैं कि मतलब ये एक स्टिल लाइफ है उसको देखो और फिर आप बनाओ. और फिर हर बच्चे को एक मतलब अलग तरीके का उनका होता है कि मतलब वो कैसे बनाएंगे और कैसे उसको कलर करेंगे. बट मोस्टली जो मतलब आर्ट टीचर्स होते हैं फिर वो ऐसी बोलते हैं कि मतलब नहीं नहीं ये तो ब्लू कलर का है तो तुम इसे ग्रे क्यों कर रहे हो. तो मतलब वो इस तरीके की बातें थोड़ी हार्मफुल हो जाती है. ये तो खैर पेडागॉजी के ऊपर आ गया कि पेडागॉजी के साथ प्रॉब्लम क्या है. पर नो पेन नो गेन जिस तरीके का एक तरीके का माइंडसेट देता है ना लोगों को वो काफी ज्यादा डिमीनिंग है. हाँ सही बात है. मतलब भाई जैसे हमने बहुत सारे रियलिटी शोज वगैरह में भी देखा है कि टीआरपी बढ़ाने के लिए मतलब मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ किसी को मैं बुरा नहीं बोल रही हूँ अभी पर क्या होता है कि कुछ कुछ लोगों की बहुत ही स्ट्रगलिंग स्टोरीज होती हैं ठीक है और टीआरपी अपने शो की टीआरपी बढ़ाने के लिए वो लोग उस स्टोरी को बहुत ग्लोरीफाई करके दिखाते हैं कि ये इंसान इस बैकग्राउंड से आया या इस इंसान की जिंदगी में इतनी सारी तकलीफ. पॉवर्टी बॉन्ड बोलते हैं उसे. ओके तो उसकी वजह से भी इसने मतलब वो सब होने के बावजूद भी इसने एक्सेल किया. तो मतलब अच्छी बात है उसने एक्सेल किया पर वो कहीं ना कहीं ये भी मैसेज देता है कि अगर आपको एक्सेल करना है किसी चीज़ में तो मे बी आपको उन सब चीज़ों से गुजरना पड़ेगा. तो मतलब मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि वो जैसे एक इंसान मतलब किसी की भी लाइफ आसान नहीं होती बट मे बी एक इंसान जो उस एक्सट्रीम लेवल ऑफ स्ट्रगल से नहीं गुजरा हो तो कभी कभी लगता है कि उसकी सक्सेस को हम डिमीन कर रहे हैं. हाँ तो मतलब एक तरीके से हुआ कि इफ यू आर नॉट एट दैट लेवल तो जो आपका स्ट्रगल है या जो भी आपका नैरेटिव है अपनी लाइफ को लेके दैट इज एक्चुअली यू नो अ सोर्स ऑफ पीपल टू डिसक्रेडिट यू. हाँ जैसे मतलब अगर हम भाई रियलिटी शोज की बात करें या जनरली भी क्लासेस की बात करें जो आर्ट क्लासेस होती है या फिर
जो भी प्लेटफॉर्म होता है जिसमें कि आप कुछ सीख रहे हो, तो उसमें भी ये हो जाता है कि क्या बोलते हैं, कैपिटलाइज कर दिया उस चीज को भी कई हद तक कि मतलब आर्ट या फिर आर्ट भी क्यों, मतलब कोई भी चीज अगर आप कर रहे हो तो वो एक कॉम्पिटिशन थोड़ी ना है, आप कोर्स अपने लिए कर रहे हो. हाँ, मतलब ये दिस इज व्हाट आई वांटेड टू टॉक अबाउट द मोस्ट, जो है कि वी हैव अ लॉट ऑफ पीपल हु आर इन द सेम फील्ड इन आवर फ्रेंड सर्कल. लावण्या ने डिजाइनिंग पढ़ी है, मैंने पढ़ी है, मैंने इंटीरियर पढ़ी है, तो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो आर्किटेक्चर रेल्म में भी आते हैं, जिन्होंने एज एन आर्किटेक्ट ट्रेनिंग ली है, अपना ग्रेजुएशन उसमें किया है, मास्टर्स उसमें किया है. सो ऑल आई हैव हर्ड फ्रॉम देम इज इंटीरियर डिजाइनिंग ले लो, क्योंकि आर्किटेक्चर काफी ज्यादा रफ हो जाता है ट्रेनिंग के टाइम पे. एंड आई वॉज लाइक कि अच्छा ठीक है, मे बी बिकॉज दे हैव अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स बिल्डिंग, बट यार मतलब एवरी डिजाइनिंग परस्यूट इज प्रिटी रिस्पॉन्सिबल, और वहाँ पे आपको हमेशा मतलब बहुत कुछ करना पड़ता है लोगों के लिए, डिजाइन करने के लिए. बट देर आर ऑल्सो पीपल टू मेक श्योर यू आर ऑन द सेम लाइन, जैसे स्टैंडर्ड्स हो गए, इंजीनियर्स हो गए, आर्किटेक्चर के ड्रॉइंग्स को लेजिटिमाइज करने के लिए सिविल इंजीनियर हो गए. सो देर आर पीपल टू हेल्प यू. सो इट डजंट मीन यू हैव टू बर्न योर सेल्फ आउट जस्ट टू गेट ग्रेजुएटेड. देर इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ पीपल जो फर्स्ट ईयर में जाते हैं डिजाइन आर्किटेक्चर या कोई प्रोफेशनल कोर्स, जैसे होटल मैनेजमेंट का हो गया, फर्स्ट ईयर में जाते हैं और लास्ट ईयर में निकलते हैं किसी ना किसी एलमेंट के साथ, मेंटल या फिजिकल. मेंटल में हो गया CPTSD, PTSD, ईटिंग डिसऑर्डर, काफी हार्मफुल कोपिंग मैकेनिज्म जैसे डिसोसिएटिव कोपिंग मैकेनिज्म, और फिर फिजिकल में हो गया जैसे थायराइड हो गया, डायबिटीज हो गया, या किसी तरीके की उनको डेक्सटेरिटी प्रॉब्लम हो गई क्योंकि उनका ब्रेन डैमेज हो गया था काफी ज्यादा आर्स एक साथ काम करने के लिए, बर्न आउट. दीज आर थिंग्स दैट आर सच अ प्रेसिंग इशू एंड अ लॉट ऑफ पीपल डोंट टॉक अबाउट इट बिकॉज सम हाउ दे ग्लोरिफाइड. जैसे लावण्या ने मेरे को बताया था कि उसके जब वो ऐसी सेमिनार्स अटेंड करी थी कुछ डिजाइनिंग के लिए, तो मतलब काफी सारे जो प्रोफेशनल डिजाइनर है वो एक तरीके के ऐसी मैसेजिंग देते थे कि नहीं अब तो नींद भूल ही जाओ, अब तो तुम डिजाइनिंग कर रहे हो तो मतलब दिन में सिर्फ ऐसी 3 या 4 घंटे की नींद होनी चाहिए. तो मतलब जब तुम हम छोटे होते हैं तब हमें लगता है कि मतलब हाँ यार वी आर डूइंग समथिंग रियली इम्पॉर्टेंट, बट देन अब मेरे को लगता है व्हेन आई हैव हैड एन ऑटो इम्यून डिजीज बिकॉज आई वॉज विक्टिम ऑफ दिस काइंड ऑफ स्ट्रेस, आई रियलाइज कि अगर आप अपने लाइफ के प्राइम में हो एंड यू आर सिग्निफिकेंटली वर्किंग टुवर्ड्स डिस्ट्रॉइंग योर इम्यूनिटी, डिस्ट्रॉइंग योर ब्रेन पावर, इट्स जस्ट स्टूपिड ऑफ यू. इट्स जस्ट अ फेटिशाइजेशन ऑफ पीपल कि यू हैव टू रन योर सेल्फ टू द वॉल जस्ट टू मेक यू नो समवन हैप्पी, पॉसिबली योर ड्यूरर्स. एंड देन मतलब द मोस्ट पेनफुल थिंग इज आई हर्ड दिस फ्रॉम अ लॉट ऑफ पीपल, ठीक है, कि मतलब वो 3 महीने का या 4 महीने का जो सेमेस्टर का है, रिगरस मेहनत करते हैं, ज्यूरर आता है 5 मिनट उनकी ज्यूरी लेता है, 5 मिनट, क्योंकि बोलते कि ज्यादा टाइम नहीं है तुम्हारे जैसे 30 बच्चे को देखेंगे, और वो उसके हिसाब से इवेलुएट करते हैं. और फिर मुझे लगता है कि यार मतलब आई शुडंट टेक स्ट्रेस, इट्स नॉट वर्थ इट, इट्स नॉट, इट्स जस्ट अ ग्लोरिफाइड वे ऑफ पीपल टेलिंग यू कि मे बी यू आर नॉट गुड इनफ, यू आर नॉट, इफ यू आर नॉट डूइंग समथिंग. हाँ, और मतलब ये इवेलुएशन से याद मतलब आया कि कैसे कॉलेज में या स्कूल में ऐसे सिस्टम होता है कि आप इतने टाइम में ये काम करो और फिर हम उसके बाद आपको इवेल्युएट करेंगे. तो वो एक ना अजीब सा प्रेशर बनता है मतलब उस टाइम पे कि हमको ये काम करना है जिससे कि वो हमें इवेल्युएट कर पाए, और ना कि हम ये काम कर रहे हैं जिससे कि हम इसको समझ पाए और आगे इसको इम्प्लीमेंट कर पाए अपने फर्दर जो भी प्रोजेक्ट होंगे उसमें. तो वो भी मुझे अजीब लगता है कि अगर हम सीखने आए हैं तो ये मतलब ये क्या है कि आप कोर्स बस मार्क्स देने के लिए कि भाई बस थोड़ा सा ऐसे ऐसे कर लेना मार्क्स मिल जाएंगे. और मतलब ये सारी की सारी जो चीज़ें हुई हैं, जितनी भी एक्सपीरियंसेस हमें मिले स्कूल में, कॉलेज में, मॉड्यूल सिस्टम है, ये सब कुछ है, और ये सब कुछ हमारे एंड रिजल्ट क्या हो रहा है कि हम लोग इंडस्ट्री का पार्ट बन सकें अच्छे से. हाँ, है ना. और ये नहीं हो रहा है कि हम इंडस्ट्री को चेंज कर पाए आगे आने वाले टाइम के लिए. हाँ, एंड इफ चेंज इज कॉन्स्टेंट then it's upon everybody to bring some kind of revolution. So, मतलब maybe as a system ही बहुत सारे changes की requirement है. Obviously हम ऐसे बैठे बैठे तो सब कुछ नहीं बोल, मतलब बहुत सारे context भी है हर एक बात के पीछे भी. पर मतलब कहीं ना कहीं फिर ये लगने लगता है कि भाई अगर आप इंडस्ट्री का पार्ट बन भी रहे हो और आप उस काम करने से खुश नहीं हो और आप हर रोज उस स्ट्रेस से उस हर चीज से गुजर रहे हो,
और मतलब लाइफ था ही नहीं फिर. हाँ मतलब ऐसे ना जो भी मतलब कुछ हाई अचीवर्स हैं जो सेम इंडस्ट्री में, जैसे कुछ म्यूजिशियन है जो म्यूजिक इंडस्ट्री में या क्या बोलते हैं उसे शो बिजनेस में है, कोई कॉर्पोरेट सक्सेस है जो कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में है, उनमें से काफी लोग होते हैं जो बोलते हैं कि आई स्वेयर दिस इंडस्ट्री इज सो हार्मफुल या डेंजरस. ठीक है, एंड आई रियली अंडरस्टैंड दैट. और काफी सारे लोग हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं ऐसी इंडस्ट्री को उस मुकाम पे पहुंचने के लिए कि वो लोगों के लिए हार्मफुल हो, पर आप अपने आप से भी शुरू कर सकते हो. जस्ट डोंट फीड इनटू दिस कि मतलब आपको यू हैव टू सेल योर सोल फॉर दिस, यू हैव टू बी इन अ कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन फॉर दिस. आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और अपने मेंटल हेल्थ के कॉस्ट में आपको कुछ अचीव करना है, इट्स नॉट ट्रू. मे बी मतलब जैसे इंडस्ट्री का जो काम करने वाला जो एरिना है, मे बी वो बहुत मैकेनाइज्ड होगा. लुक एट अस टॉकिंग, वी हैव डन नथिंग, हमने इंडस्ट्री जस्ट शुरू किया है इंडस्ट्री में काम करना. मैं भी एज अ डिजाइन स्टूडेंट बहुत ज्यादा स्ट्रगल करती हूँ कि फिर मेरे लिए कौन सी जॉब बनी है, अगर मोस्ट ऑफ द जॉब दैट आई एम गेटिंग ऑफर्ड इज नॉट इवन वर्किंग टुवर्ड्स यू नो बेटरमेंट ऑफ अर्थ और एनीथिंग. मैं बताती हूँ तुझे क्या करना चाहिए. क्या? तुझे मोटिवेशनल स्पीच सुननी चाहिए किसी की. ऐसा मतलब दैट इज सच अ फ्रॉड थिंग टू डू. हाँ भाई, मतलब बहुत सारे लोग अच्छे होते हैं स्पीच देने में, मोटिवेशन स्पीच देने में, लेकिन बहुत बार ये होता है और ये कैसे अजीब सा कल्चर बन जाता है जहाँ पर पेन नो पेन नो गेन थ्योरी को रोमांटिसाइज करके बताते हैं. लिटरली यूट्यूब वीडियोस है इसके ऊपर, नो पेन नो गेन, और फिर वहाँ पे अल्फा मेल को एकदम जिम बॉडी में दिखाते हैं कि मतलब उन्होंने कितना ज्यादा पेन लिया है और मतलब क्या किया है. नॉट डिस्क्रेडिटिंग यू, बट ऑल्सो इट्स नॉट फॉर एवरीवन. हाँ मतलब मे बी इस थ्योरी को हो सकता है बहुत सारे लोग ऐसे भी समझ रहे हो कि फिर तो हम मेहनत ही ना करें, लेकिन हम वो थोड़ी ना बोल रहे हैं. हम तो हाँ एक्चुअली हमें ना डिस्टिंक्शन करना जरूरी है कि बाई पेन वॉट डू वी मीन, कि ये एक्चुअली कोई हार्मफुल चीज है जिसके बारे में बात कर रहे हैं क्या है? हाँ जैसे मतलब हम उस हार्डवर्क की बात तो नहीं कर रहे हैं जो एक चीज को पाने के लिए जाता है, जैसे डिस्कम्फर्ट हो गया एक्चुअली, है ना. हाँ हम उस डिस्कम्फर्ट की बात कर रहे हैं कि मे बी मतलब अगर आप उस चीज को करने में इंजॉय कर रहे हो और आपको करनी है वो चीज, तो आप हार्डवर्क ऑब्वियसली आप करोगे. हम हार्डवर्क को पेन नहीं बोल रहे हैं. हम ये बात कर रहे हैं कि कैसे जब एक चीज को इम्पोज कर देते हैं किसी और पे, तब वो बंदा जिस डिस्कम्फर्ट से गुजरता है मे बी क्योंकि उसको वो चीज नहीं करनी है उस तरीके से. तो हाँ मतलब मे बी वी कैन गिव सम एग्जांपल्स, जैसे जूडी गार्लैंड हो गई. वो एक एक्ट्रेस थी जो अपने जिसने बचपन से ही काम करना शुरू किया था, एंड लाइफ के एंड तक शी वॉज जस्ट शी हैड अ लॉट ऑफ इशूज, एल्कोहलिज्म एंड अ लॉट ऑफ PTSD, अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट वर जस्ट नेगेटिवली कॉन्ट्रीब्यूटिंग टूवर्ड्स हर लाइफ बिकॉज शी हैड स्ट्रगल्ड सो मच बिकॉज शी वॉज अ चाइल्ड एक्ट्रेस. हम सेम चीज डिज्नी के एक्टर्स के लिए भी समझते हैं, जैसे माइली साइरस हो गया और काफी सारे लोग हो गए जो बचपन से काम करते आ रहे हैं, जो एक्चुअली बहुत ही लेजिटिमेट पेनफुल एक्सपीरियंस से गुजरते हैं, वेयर दे जस्ट लूज देयर चाइल्डहुड. ब्रिटनी स्पियर्स, माइकल जैक्सन, इवन इन इंडिया देर आर अ लॉट ऑफ पीपल लाइक द एक्ट्रेस मधुबाला, शी हैज बीन थ्रू अ लॉट. और फिर अगर आपको और भी एक्सपीरियंस देखने हैं तो वो है बेथोवन. ठीक है, बेथोवन इज अ वेरी टैलेंटेड पर्सन एंड वी नो हिम टू बी सच अ ग्रेट आर्टिस्ट ऑफ ऑल टाइम, बट द वेरी फैक्ट इज he was a result of a very painful childhood or even non-existent childhood because of his parents. theek hai, his parent was a pianist and then he was just forcing Beethoven to achieve some kind of perfection. and also you would think ki par to kya hua, that kind of struggle made him the Beethoven we know, but the thing is ki that is feeding into a bigger conversation because Beethoven was famously known for a lot of problems that fed into later on his life. He wasn't able to have a marital life. He usne itna zyada music mein apni life ko dedicate karti that he lost his hearing and a lot of stuff happened and he didn't have a quite a peaceful personal life. He just struggled all along. So you need to question yourself. If you want to be a Beethoven, do you really want his life?
हाँ, और मतलब इससे मुझे एक बात याद आई कि जैसे हम लोग कभी कभी बात कर रहे होते हैं कि स्कूल की बात नॉर्मल घर पे अगर कोई कर रहा है, तो बहुत बार ऐसे बड़े लोगों का जवाब आता है कि हमारे टाइम पे तो अगर कोई ऐसा करता तो उसको टीचर जो है वो ऐसे स्केल से मार देता है या पनिशमेंट दे देता जो हाँ भी, और वो थोड़ी हार्श वाली पनिशमेंट की बात कर रहे होते हैं कि, और उसको भी ग्लोरीफाई करके या उसपे भी एक मतलब तरीके से प्राउड होते हैं वो स्टॉकहोम सिंड्रम हो जाता है, मतलब वो जो बच्चे पिटते हैं वो भी बोलते हैं कि अगर नहीं पिटते तो तो। हमारा क्या हाँ, होता। बट मे बी मतलब एक मतलब बहुत सारे कॉन्टेक्स्ट रहेंगे इस वाली चीज के लिए भी कि हर किसी की स्टोरी अलग होती है, बट अगर हम जनरली ऐसे बात करें कि टीचर को एक बच्चे को मे बी मारने का आइडिया क्यों आया और वो सर्कमस्टेंस कैसे था, वो हर जगह पे अलग होएगा, बट मे बी एज अ टीचर वी शुड हैव दैट पेशेंस टू एज वी शुड हैव द पेशेंस एंड टाइम फॉर द चाइल्ड टू लर्न अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट या पर्टिकुलर टॉपिक या जो भी हम बात करें उस टाइम पे, और मे बी वो एक बिहेवियरल सर्कमस्टेंस के ऊपर किसी टीचर ने किसी बच्चे को मारा होगा, बट हर मतलब बार ये पनिशमेंट काम नहीं करती है। हाँ एंड ऑल्सो लाइक लोगों को लगता था पहले कि बीटिंग इज वॉट करेक्ट्स द बिहेवियर, बट एक्चुअली मोस्ट ऑफ द टाइम बीटिंग हैज रिजल्ट इन टू मोस्ट डिसोबीडियंट बिहेवियर। दीज आर पीपल हु आर फेमस फॉर वैंडलाइजिंग, फेमस फॉर कैंपेनिंग, फेमस फॉर रेवोल्यूशन, बिकॉज बीटिंग लिटरली डज नथिंग, इट जस्ट मतलब अगर आप उबलते हुए जस्ट पतीले पे ऐसे ढक्कन हाँ रख दोगे तो ढक्कन तो गिर जाएगा ना। हाँ हाँ ऑल्सो लाइक इफ यू आर ट्रेनिंग समबडी, वाई वुड यू बी द सोर्स ऑफ देयर ट्रामा? तब बात करके यही पता चला कि देर इज अ लॉट ऑफ पेन दैट पीपल गो थ्रू एंड दे डोंट टॉक अबाउट इट एंड दे डोंट इवन लाइक मैनेज टू चेक ऑन अदर्स इफ दे आर द वंस हु आर गिविंग दैट काइंड ऑफ पेन। एंड वी रियली वॉन्टेड टू टॉक अबाउट दिस बिकॉज वी हैव सीन इट एंड वी जस्ट डोंट वॉन्ट पीपल हर्टिंग एनी मोर बिकॉज ऑफ दिस। हाँ मतलब ऑब्वियसली एक एक सोल्यूशन तो हर एक चीज़ का नहीं हो सकता, बट मे बी जब हम लोग कुछ भी काम कर रहे होते तो हमें जब हम एक लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस पे पहुंच जाते हैं कि हमें पता होता है कि हमें क्या करना है या नहीं करना है, तो उस टाइम पे हम लोगों को पूछना चाहिए अपने आप से कि क्या ये चीज़ मुझे असली में करनी है या नहीं करनी है। मतलब वो आपकी लाइफ में कभी भी आ सकता है मेरे ख्याल से। मतलब हो सकता है कि आप बचपन से कोई एक ट्रेनिंग कर रहे हो जिसमें आपके पेरेंट्स ने भी आपको इन्वॉल्व कराया हो और अब आप एक लेवल पे हो और आपको लगता है कि मे बी वो आपके लिए नहीं है। हाँ जस्ट लाइक बैले, बैले में की रिक्वायरमेंट ऐसी होती है कि बच्चे प्री प्यूबेसेंट एज के चाहिए होते हैं क्योंकि उनकी बोन्स रिफॉर्म करनी पड़ती है उस हिसाब से, और फिर बच्चे क्योंकि इस एज में होते हैं तो वो भी एक तरीके का एक फैंटेसी में होते हैं कि मैं बड़े होकर बैले डांसर बनूंगी और मेरे को इस चीज़ से बहुत खुशी मिलेगी। पर इवेंचुअली क्या होता है कि बैले एक इस तरीके का आर्ट फॉर्म है जहाँ पे इट डिफॉर्म्स योर बॉडी टू एन एक्सटेंट, ठीक है, और उस डिफॉर्मिटी के चलते आपको काफ़ी ज़्यादा एलिमेंट्स होती हैं विच इज समथिंग यू कुड लाइक, ठीक है, मतलब आप यू आर रेडी बिकॉज यू आर रेडी टू फेस दिस बिकॉज इट्स वर्थ इट टू यू, बट अ लॉट ऑफ चिल्ड्रेन गो थ्रू वही स्टॉकहोम सिंड्रोम का फेस जहाँ पे उनको लगता है कि ये उनको चाहिए और फिर वो मतलब उस क्योंकि वो प्रीपुबेसेंट एज से करें जहाँ पे वो रियली इम्प्रेशनेबल थे तो और ज़्यादा मोटिवेटेड फील करते हैं जबकि ऑड्स आर अगेंस्ट देम, ठीक है। और मतलब मैंने सुना है कि जैसे मतलब काफ़ी बच्चों को ईटिंग डिसऑर्डर्स हो जाती है क्योंकि बैले में एक स्पेसिफिक बहुत ही स्पेसिफिक तरीके की बॉडी चाहिए होती है उसको परफॉर्म करने के लिए, तो मतलब ईटिंग डिसऑर्डर काफ़ी ज़्यादा ट्रिगर होते हैं। तो वही है कि जो भी ट्रेनिंग आप बहुत ही बचपन से ले रहे हो, आस्क योर सेल्फ वेन यू आर ऑलमोस्ट 18, इज दिस समथिंग यू रियली इन्विजन योर लाइफ टू बी दिस काइंड ऑफ ट्रेनिंग, एंड इफ यू वॉन्ट दिस गो अहेड, बट अंडर मतलब आप ये डिसीजन तब लेना वेर यू रियली नो यू आर नॉट अंडर एनी काइंड ऑफ इन्फ्लुएंस। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आई गेस हमें जो भी हम सब जो भी चीज़ कर रहे हैं हम इसीलिए करें क्योंकि हमें उससे खुशी मिल रही है या फिर हमें उससे कुछ सीखने को मिल रहा है जो हमें चाहिए, और ऐसा ना हो कि बस एक अजीब सा कॉम्पिटिशन है या कैपिटलाइज दुनिया का मतलब जेलेसी है और बस हम उसी वजह से वो चीज़ को करना चाह रहे हैं। हाँ बिकॉज फिर इट डजंट बेनिफिट टू एनीथिंग, इट्स इट एक्चुअली मैनिफेस्ट इन टू अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स जो कि आप नहीं देख पाते क्योंकि वो उस टाइम पे क्वान्टिफाइबल नहीं होता है, बट इट फीड्स इन टू अ लॉट ऑफ थिंग्स, वियर्ड कोपिंग मैकेनिजम्स, हाँ जैसे वही फिर से ईटिंग प्रॉब्लम्स या ईटिंग डिसऑर्डर हो गया वैसे, या इंसॉम्निया क्योंकि आपको परफॉर्म करना है तो आप रात जग के मेहनत करोगे। तो मे बी हमें बैलेंस भी
कहीं हद तक बैलेंस. और मतलब मेरा दिमाग ऐसे ना एक टाइम पे ऐसे हो गया था जब मैं ये सोची थी कि मतलब काफी सारे बच्चे अपने चाइल्डहुड के कुछ एक्सपीरियंसेस को सैक्रिफाइस कर देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये एक्सपीरियंसेस इतने वर्थ नहीं है और दे आर बेटर ऑफ स्टडी. ठीक है, बट फिर ये पूछो कि तुम पढ़ किस लिए रहे हो, एक अच्छी लाइफ के लिए ताकि तुम्हें अच्छे एक्सपीरियंसेस मिल पाए. यू आर ऑलरेडी हैविंग एन एक्सपीरियंस राइट आउटसाइड योर डोर, एक्सप्लोर इट. मेरे पास फ्रेंच फ्राइज नहीं, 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 नहीं. मैं कल फ्रेंच फ्राइज बना के फिर खाऊंगा सॉस के साथ. हाँ सामने है फ्रेंच फ्राइज, एक्सपीरियंस इट. और मतलब हर एक्सपीरियंस से कुछ ना कुछ मिलता है, वो तो आपके ऊपर है कि आप क्या सीखते हो, पर इट्स ओके, इट्स ओके टू लेट गो. थैंक यू फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ सरकारी एंड लिसनिंग टू अस. ऑल दीस थिंग्स दैट वी टॉक अबाउट आर द थिंग्स दैट वी रियली केयर अबाउट, एंड डू लेट अस नो व्हाट यू थिंक अबाउट आवर थॉट्स एंड द थॉट्स रिलेटेड टू दिस टॉपिक. स्टे सेफ, डोंट बर्न आउट.